खाना सबने खा लिया तो इतना धीरे क्यों नींद आ रही है? गुड आफ्टरनून। यस, आप सबने देखा होगा राइट बोर्ड बोर्ड पे नवसारी एंड सूरत, तो उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ऐसी टीम आपने अभी तक सारी टीम देखी होगी, तो सिनर्जिस्ट थोड़े एज रेड है राइट, यंग एज से थोड़े आगे, बट नवसारी में ऐसा नहीं है। आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट यंगेस्ट टीम फॉर ओएसिस, एंड यंग है तो ज्यादा डिफिकल्टीज है, ज्यादा डिफिकल्टीज, ज्यादा प्रॉब्लम्स, ज्यादा लर्निंग्स एंड ब्यूटीफुल शेयरिंग्स। सो एक शेयर के बाद उनको इन्वाइट करना चाहूंगा। आई थिंक हम पहले वीडियो देखेंगे, फिर मैं उनको इन्वाइट करना चाहूंगा कि हो गई है पेल, हो गई है पेल, सूरत सी बदलनी चाहिए, इस हिमालय से भी कोई गंगा निकलनी चाहिए, तेरे सीने में ना सही तो मेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग मगर आगे चलनी चाहिए। थैंक यू। રિજન નવસારી લોકલ નવસારી લાઈફ કેમ્પ કર્યો અમે, તેમાં હું ફેસિલિટેટર તરીકે હતી છે। એ કેમ્પની વિશેષતા એવી હતી કે એમાં ધોરણ 7થી લઈને કોલેજ સુધીના બાળકો હતા, કોલેજના બાળકો અને 7મા ધોરણના બાળકો, તમે સમજી શકો કેવી રીતે એકસાથે શીખી શકે, પણ છતાં એ શક્ય બન્યું કારણ કે આ કોર્સની ડિઝાઇન જ એવી છે કે બધા એકસાથે શીખી શકે છે। અને એમાં બિલકુલ નહીં બોલતા બાળકોએ હાથ ઊંચો કરીને બોલતા થયા, આગળ આવીને બોલતા થયા, અને તેની સાથે 7મા ધોરણ અને કોલેજના બાળકો વચ્ચે પણ મિત્રતા થઈ, ખૂબ આનંદ એન્જોય કર્યો અને શીખ્યા પણ। ઓએસિસ લાઈફ ક્લાસના ફેસિલિટેટર તરીકેનો મારો અનુભવ ખૂબ સરસ અને અલગ રહ્યો। મેં 5-1 જેટલા લાઈફ ક્લાસ લીધા હશે, એમાં એક નોંધપાત્ર બાળક મારા ધ્યાનમાં આવ્યું, પ્રદીપ નામનો એક છોકરો 9મા ધોરણનો। પહેલા ક્લાસ દરમિયાન એણે ભાગ જ ન લીધો, બીજા લાઈફ ક્લાસ દરમિયાન એ બેસી રહ્યો અને કશું ન બોલ્યો પણ બેઠો ખરો, ત્રીજા લાઈફ ક્લાસ દરમિયાન એ હા અને ના થી વધારે કશું ન બોલ્યો, પણ ચોથા લાઈફ ક્લાસ દરમિયાન એણે હસ્યો અને ભાગ પણ લીધો। અને મેં બાળકોને પૂછ્યું તો એમણે કહ્યું, દીદી હવે એ અમારા બધા સાથે થોડો થોડો રમતો પણ થયો છે, જે પહેલાં કશું જ બોલતો નહોતો, નીચું જોઈને બેસી રહેતો હતો, તો હું આને લાઈફ ક્લાસનો અચીવમેન્ટ માનું છું।
નવસારીથી વિજય પારેખ. મિસાલ 2019 ખરેખર મારા માટે જોરદાર એક્સપિરિયન્સ રહ્યો. એક લાઈફનો અમુક ચેન્જિંગ પાર્ટ આવે લાઈફમાં તે કહી શકાય એવા હતા મારા માટે. હું મારો પર્સનલ એક્સપિરિયન્સ કહું તો કહેવાય ને કે કોઈ વ્યક્તિ સામે કઈ રીતે બોલવું, શું બોલવું, ક્યારે બોલવું, કઈ રીતે બોલવું, એમનું મૂળ કેવું હોય, જ્યારે એમને કન્વિન્સ કરવાના હોય, તેની કદાચ મારા ઉણપ હતી. અને મિસાલ 2019 દરમિયાન અમે લોકો ફિલ્ડ પર ગયા, નવા નવા લોકોને મળ્યા, બાળકોને મળ્યા, પ્રિન્સિપલ સર ટીચરને મળ્યા, અને એમના જોડે મેં કોમ્યુનિકેશન કર્યું, વાતચીત કરી. એના કારણે મને મારામાં એટલો કોન્ફિડન્સ થયો હતો કે હું મારી ઉણપ દૂર કરી શકીશ. અને ખરેખર એવું જ થયું. અને જે હતી મારામાં ઉણપ તેને હું દૂર કરી શક્યો છું. હવે મને ક્યાંક પણ કોઈ કે તારે આને કન્વિન્સ કરવાનો છે, તારે એની સામે બોલવાનું છે, ત્યારે મને કદાચ એનો ડર નહીં હોય કે હું નહીં બોલી શકું. અને મિસાલ દરમિયાન રાઉન્ડ 1, 2, 3 મારા માટે એકદમ કહેવાય ને કે એકદમ નવા નવા એક્સપિરિયન્સ મળતા હતા, નવા નવા લોકો મળતા હતા, એક્સપિરિયન્સ મળતા હતા અમને લોકોને. અને રાઉન્ડ 1 પણ અમને ઘણો સપોર્ટ મળ્યો. જ્યાં જે સ્કૂલમાં અમે લોકોને પરમિશન નહીં મળતી હતી, તે સ્કૂલમાં પણ અમે લોકોએ મિસાલની પરમિશન લીધી, ત્યાં મિસાલ કરી અમે લોકોએ. સો એ પણ મારા માટે એક અચિવમેન્ટ કહી શકાય. રાઉન્ડ 2 પણ અમારા બધાનું કહેવાય ને ટીમવર્ક જોરદાર હતું અમારા લોકોનું. અમે લોકો ઈચ એન્ડ એવરી જે લોકો હતા પાર્ટિસિપન્ટ, એ લોકોને પર્સનલી પણ મળી શક્યા. અમે લોકો પર્સનલી મળ્યા, એ લોકોને જાણ્યા એ લોકોનું બિહેવિયર કેવું છે, એ લોકોની ઈચ્છા શું છે એ લોકોની, એ પણ અમે જાણી શક્યા. અને એ પણ અમારા માટે જોરદાર રહ્યું અમારા માટે. અને રાઉન્ડ 3 પણ અમે લોકો બાળકોએ જે કર્યું તે જોઈને અમને ઇન્સ્પિરેશન મળ્યું કે ના, ખરેખર બાળકોમાં કંઈક તો એવું હોય જ છે કે એ લોકો લાઈફમાં કંઈક કરી શકશે, એ રાઉન્ડ 2 અમને શીખવા મળ્યું. અને આફ્ટર ઓલ આખો મેસેજ અમે કરી શક્યા ને, તો એક જ વસ્તુ હતી કે દિલમાં એવું હતું કે ના, મિસાલ કરવું છે અને એક્સલન્ટ લેવલ ઉપર અમારે કરવું છે, અને અને અમે સક્સેસફુલ કહીને જ રહીશું. અને ખરેખર એવું થયું, અમે અમારું બેસ્ટ આપ્યું અને અમને વર્ધનમાં અમને બેસ્ટ મળ્યું. સો થેન્ક યુ સો મચ ફોર ધીસ. ઓએસિસ માટે મને એ જ કહેવું છે કે આઈ બીકેમ ધ મિસાલ વિનર ટીચર્સના અંદર. તો ઓએસિસએ ઘણું બધું શીખવ્યું કેવી રીતે પોટેન્શિયલ્સ બહાર લાવવા. એન્ડ આફ્ટર ગોઈંગ ઓન થ્રુ ધીસ ઓએસિસ, એવું લાગ્યું કે લાઈફ ચેન્જ થઈ ગઈ. બધા નેગેટિવ સિચ્યુએશન્સમાં પોઝિટિવ વસ્તુ જોવા લાગી. અધર વી આર ડુઈંગ L3 કે જેના અંદર લિવિંગ, લવિંગ એન્ડ લર્નિંગ આઉટસ્ટેન્ડિંગ વસ્તુ છે ઓએસિસ, જે લાખો લોકોને આટલું સરસ વસ્તુ આપે છે. અનધર ઇમ્પોર્ટન્ટ થિંગ, મેં ઓએસિસ માટે એક નાની ડેફિનેશન બનાવી છે. ઓ સ્ટેન્ડ ફોર આઉટસ્ટેન્ડિંગ ઇન્સ્ટિટ્યૂટ, એ સ્ટેન્ડ ફોર અપ્લાઈંગ, એસ સ્ટેન્ડ ફોર સિસ્ટમેટિક પોઝિટિવ, આઈ સ્ટેન્ડ ફોર ઇન્ટ્યુશન, એન્ડ એસ સ્ટેન્ડ ફોર સેલ્ફ. મતલબ આખી ડેફિનેશન ઓએસિસની લઈએ તો ઇટ ઇઝ એન આઉટસ્ટેન્ડિંગ ઇન્સ્ટિટ્યૂટ અપ્લાઈંગ અ સિસ્ટમેટિક positive intuition in self. Thank you very much, Oasis. Thank you all. મારી વાત પર તો કઈ ધ્યાન જ નહીં આપતા હતા, પણ હવે તો એટલું બધું એમ ચેન્જ આવી ગયેલું છે એ લોકોમાં કે દરેક એક થી એક વાત મારી માને છે અને અમને લોકોને કઈક મહત્વ આપે છે. એ લોકો શીખ્યા છે અને એ લોકોનું જીવન બી સારું ઘડતર કરી રહ્યા છે. To invite Navsari team, please share us your experience. Navsari ki journey kuch aisi hai ki last time aayi thi to maine bataya tha ki sabhi team Vadodara aa rahi hai aur 2-3 mahine hi hue the ki main kaam seekh rahi thi ki kaise hota hai. To last one year region ke liye to growth tha hi tha, par
मेरे में जो ट्रांसफॉर्मेशन आया ना वो मेरी सबसे बड़ी चीज है कि मैं ये सीख पाई कि इतनी छोटी उम्र में भी हम लोग कितना बड़ा काम कर सकते हैं। क्योंकि आज तक मैं ऐसा ही बोलती थी कि बड़े होकर मैनेजमेंट करना है, पर जब प्रैक्टिकली मैनेजमेंट करना आया तो मेरे को मालूम चला कि इट्स नॉट एन इजी टास्क। कैसा होता है कि सभी को कॉल करते हैं कि हम लोग ओएसिस से बोल रहे हैं, एनजीओ में से है, तो फोन पे बात होती है तो उनको वॉइस से लगता है कि होगा कोई बड़ा ही होगा। तो जब भी कोई सेशन होता है, कोई प्रोजेक्ट होता है, तो वो लोग हमारे सामने आते हैं तो कृष्णा मैम फोन पे कहते हैं, और मैं सामने जाती हूँ तो वो लोग मेरे से बड़े और मैं इतनी छोटी, तो वो लोग शॉक हो जाते हैं कि आप हो। मैंने बोला यस मैं हूँ और मैं आपसे छोटी हूँ, तो आप मेरे को मैम मत बुलाओ। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी चैलेंजिंग टास्क है कि मेरे को बहुत डर लगता है कि मैं फोन पे बात करती हूँ तो वो लोग मैम बोलते हैं, और सामने आती हूँ तो पूरा का पूरा उल्टा होता है। दूसरी बात है कि वन ईयर में सबसे बड़ा चैलेंजिंग टास्क था कि टीम बिल्डिंग, टीम खड़ी करनी थी, और मैं खुद यंगस्टर और मेरे को यंगस्टर्स के साथ डील करना था। तो कोई भी क्वेश्चन आता है या फिर उनके साथ बात करनी है तो उन लोगों को समझाने के लिए पहले मेरे को वो फॉलो करना होता है। अगर मैं नहीं करती तो मैं उन लोगों को नहीं बोल सकती कि आप लोग ऐसा मत करो, और अगर मेरे से निकल भी जाए कि आप लोग ऐसा मत करो, मेरे को मालूम होता है कि मैं भी करती हूँ, तो मैं उन लोगों को जाके सॉरी बोल देती, सॉरी पहले मैं सुधारूंगी फिर आपको बोलूंगी। और दूसरी बात ये है कि पहले नवसारी टीम यंगस्टर्स के साथ ही काम करती थी, पर लास्ट वन ईयर में हम लोग बड़े के साथ काम करना भी सीखा। तो कैसा होता है कि मैं सबसे छोटी हूँ और सबको फोन करना होता है कि आप ये करो, आपका ये काम है, फिर बार बार रिमाइंडर देना होता है, फीडबैक लेना होता है, फॉलो अप लेना होता है। तो कैसा कि मैं छोटी हूँ, उन लोगों को ऑर्डर्स देना या फिर कुछ करवाना तो थोड़ा डिफिकल्ट होता है, पर मैं आज प्राउडली बोल सकती हूँ कि आज हमारी टीम सिर्फ और सिर्फ यंगस्टर्स के लिए नहीं, पर बड़ों और बच्चों ने मिलकर काम किया ना, तो लास्ट वन ईयर में सबका कुछ अलग ट्रांसफॉर्मेशन हुआ। सो इतना बोलना चाहूंगी कि जो भी है हमारे यहाँ पे तीन लोग ही आ पाए हैं, बाकी सब नवसारी है, तो ऐसा अपना सा फील होता है उनके साथ कि मैं जब भी मिलती हूँ ना तो मेरे को ऐसा लगता ही नहीं है कि मैं उनसे छोटी हूँ और वो लोग मेरे से बड़े हैं। मैं उनका फॉलो अप करूँ, फोन कॉल करूँ, एक फोन करूँ कि मेरे को आपकी ये जरूरत है, तो सभी लोग हाजिर हो जाते हैं और सभी लोग बोलते हैं कि मेरे को तेरे में छोटी शिवा दिखती है और तू ऐसे दौड़ती है कि तुझे देख के हमको कुछ कुछ होता है। तो वो लोग आते हैं और जब बोलते हैं कि तू मेरी बच्ची है तो तब मेरे को बहुत अच्छा लगता है काम करने का। शायद पहले मेरे को ऐसा लगता था कि सिर्फ संजीव भाई और शिवा जी ही जो मेरे को मोटिवेट कर सकते हैं काम करने के लिए, पर आज मैं प्राउडली कह सकती हूँ कि संजीव भाई शिवा दीदी की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये लोग मुझे इतना फैमिली सा फील करवाते हैं ना कि कोई भी, हाँ ऑब्वियस है कि वो लोग बड़े हैं और मैं छोटी हूँ तो मैं दौड़ सकती हूँ, वो लोग ज्यादा काम नहीं कर सकते, तो कोई बार क्वेश्चन भी हो जाता है कि ये लोग काम नहीं कर सकते। पर इतनी अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि बोल सकते हैं कि दीदी आपने मेरा फोन क्यों नहीं उठाया था, और नहीं उठाया तो कॉल बैक क्यों नहीं किया था, और फिर भी ऐसा भी हम लोग कम्युनिकेशन करके हम लोग आज एक टीम मिलके काम कर रहे हैं ना, तो बहुत सारा ग्रोथ हो रहा है। मेरी जर्नी बहुत लंबी है और मैं चाहती हूँ कि मेरे वॉलंटियर शेयर करें, क्योंकि ये सब हमारे यहाँ ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कोई वॉलंटियर है या कोई लीडर है, क्योंकि सभी लोग इनिशिएटिव लेके दिन में एक बार का कॉल आता ही है कि आज क्या करना है। सो उनकी जर्नी उनके ही पास से सुनिए। हेलो, मेरा नाम ध्रुविल है, मैं नवसारी से हूँ। जॉब सीखते हैं उसको लाइफ में हमको अप्लाई करना होता है, जब हम अप्लाई करते हैं तो हमारे लाइफ में बहुत चेंज आता है, इसी तरह मेरी लाइफ में भी चेंज आया है। मैं ऐसा था पहले, मम्मी कुछ बोलती थी तो उसको सुनता नहीं था, उसको सामने बोल देता था, और वो उस मैं ऐसा ही सोचता था मम्मी गलत है। बाद में मुझे पता चला कि मम्मी गलत नहीं है, मेरी सोच गलत है, और मैं मम्मी के लिए पैराडाइम्स बना दिए थे, मम्मी मुझे मना करती है इसलिए वो गलत है, पर उसके पीछे भी उसका कुछ मत है, वो मैं पहले नहीं देख पाता था, अब देख पाता हूँ।
ऐसे चेंजेस मेरे में बहुत सारे आए तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैं इंडिपेंडेंट हो गया ऐसा मैं बोल सकता हूँ। मैं ओबी पर अब आ रहा हूँ तो घर से पैसे नहीं मांगता हूँ, खुद ही पैसे जो मैं करता हूँ काम उद्देश्य में कमा के आता हूँ। ऐसी तरह मम्मी अब मुझे ट्रस्ट करती है मेरे पर, अब मुझे बोल रही है तू जा ओएसएस में जा, क्योंकि उसको पता चला मैं कैसा था और कैसा हो गया, इसलिए अब मुझे घर से भी सपोर्ट मिलना हो गया है। तो घर से सपोर्ट मिलता है तो हम काम भी ज्यादा कर सकते हैं। तो एक मेरी छोटा सा एक्सपीरियंस है वो मैं बताने जा रहा हूँ। मिसाइल चल रहा था तो मेरा एक्सीडेंट हुआ, दोनों पैर और दोनों घुटने पर मेरे पाटे से चार पट्टी बंधी हुई थी। और दूसरे दिन हमको जाना है नवसारी से नजीक गांव है उधर हमको जाना है, दूर है उधर हमको जाना है। तो उधर हम जा रहे थे तो मम्मी ने बोला मम्मी मैं जाऊं, तो मम्मी बोलती है तुम्हारे दोनों पैर में पट्टी है तू कैसे बाइक चलाएगा कैसे जाएगा। मैंने बोला मेरा फ्रेंड बाइक चलाएगा मैं तो पीछे बैठ जाऊंगा पर मुझे जाना तो है। तो मम्मी बोलती है कोई बात नहीं जा। तो हम जा रहे थे चार फ्रेंड्स हम जा रहे थे और उधर दो स्कूल थी, एक आगे थी और थोड़ा दूर थी उससे। तो दो फ्रेंड्स उधर तो चले गए पर हम दो फ्रेंड्स जा रहे थे तो बीच में हमारी गाड़ी बिगड़ गई। तो हमको ऐसा पता चला कि पेट्रोल पूरा हो गया तो हम पेट्रोल पुराने चले गए। पेट्रोल पूरा आया तो भी चालू नहीं हुई। फिर हमें आगे गए तो गैरेज में दिखाया तो वो बोल रहे हैं ये तो चालू नहीं होगी इसको तीन दिन रुक के जानी पड़ेगी। मैंने बोला घर से आए हैं इतने दूर अब कैसे जाए घर पे। फिर हमने आइडिया लगाए, फिर हमने ऐसा किया जो बाइक चल रही थी और जो नहीं चल रही थी वो बीच में दूरी से बांध ली और तकरीबन 25 किलोमीटर हम दूर गए थे। हम ऐसे ही बाइक आगे चला रहा था दो फ्रेंड्स और पीछे हम वो दोड़ी के साथ हमारी बाइक थी तो ऐसे जा रहे थे तो सब हमको देख के हंस रहे थे। बट हमें उसमें लर्निंग मिला जो हमको ठान लिया है ना वो हमको करना है तो हम किसी भी तरह कर सकते हैं। थैंक यू। मैं ध्रुवी की बात में ऐड करना चाहूंगी कि मिसाल का दौरा समय चल रहा था और उन लोगों को ऐसे कलेक्ट करना चल रहा था, ऐसे कलेक्ट करने गए, बारिश हुई, घर पे 3 बजे का टाइम था, 3 बजे से लेट नहीं पहुंचना था, बारिश हुई, गाड़ी नहीं चल रही थी, पर वो अभी चाहते तो वो लोग वहां से घर पे चले जाते पर वो लोगों ने ऐसा नहीं किया और वैल्यूज फॉलो की। हमारे मिसाल में 50 बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है तो वो 50 के 50 बच्चों का ऐसे आना चाहिए, एक भी ऐसे हमसे मिस नहीं होना चाहिए। तो वो तो एक्सपीरियंस हुआ ही हुआ पर हमारे लिए सबसे बड़ी चीज ये थी कि उन लोगों ने उस टाइम पे उसकी वैल्यूज नहीं छोड़ी। कई सारी चीज़ है जो ओएसिस ने मुझे सिखाई है और अपने एक्सपीरियंस शेयर करूँ उसके उससे पहले एक बात बोलना चाहूँगा कि ओएसिस की वजह से और मेरे टीम की वजह से मुझे फैमिली से इतना सपोर्ट मिल रहा है ना कि हमें नवसारी से बाहर कहीं भी जाना होता है ना, लाइक कोई गांव हो या 30-35 किलोमीटर दूर हो। सो मेरा भाई है जो मेरे से 4 साल बड़ा है उसको भी अलाव नहीं है घर से कि वो गाड़ी लेके बाइक लेके सिटी से बाहर जाए, लेकिन मेरे पापा ने मुझे बोला कि तू जा सकता है। सो वो मेरे लिए बहुत बिग अचीवमेंट हो सकती है कि मुझे घर से परमिशन मिली कि मेरे भाई नहीं जा सकते लेकिन मैं जा सकता हूँ। और दूसरा एक शेयर करना चाहूँगा तो जो अभी दिसंबर में यूथ मिसाइल गया उसका एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा कि मीटिंग बुलाई हुई थी स्टार्टिंग में और नवंबर के एंडिंग में हम सब दीदी के घर पे बैठे थे और मीटिंग चल रही थी। सब कृष्णा सबको काम वर्क दे रही थी क्या करना है क्या नहीं करना है और उसने ये भी बोला कि ये जो मिसाइल है वो भी मैं नहीं करूँगी, आप में से कोई भी एक जवाबदारी लेगा उसकी पूरी, वो पूरा लीड कर देगा। सो तब कोई बोल नहीं रहा था, मैं भी चुप था एकदम, मेरे दिमाग में कुछ नहीं आ रहा था। इच्छा थी कि मुझे मिसाइल करना है
लेकिन इतना भरोसा मुझे मेरे पर नहीं था कि मैं पूरा मिसाल कर पाऊंगा या नहीं। कृष्णा ऐसा बोली बाद में कि जो भी लेगा उसके साथ सपोर्टर में एक होगा, तो तब मुझे लगा कि चलो मैं अकेला तो क्या करूँ, साथ में होगा तो मुझे सपोर्ट मिलेगा। सो ध्रुव ने कहा कि चलो हम करते हैं। सो मैंने तब इनिशिएटिव लिया कि नहीं मिसाल मुझे भी बहुत इच्छा है तो मैं ये क्यों लीड, इसकी लीड क्यों नहीं लूँ। सो इसमें यह बदलाव आया मेरे में कि पहले से ज़्यादा मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा हूँ। और मिसाल के दौरान हमने टाइम कुछ ऐसा था वहाँ पे कि वैकेशन थे, एग्जाम थी, सो हम कई सारे कॉलेज में एग्जाम थी, सो उसके वजह से परमिशन वहाँ नहीं मिल रही थी हमें। हमारे नियर बाय 70 ऐसे हुए थे हमारे फर्स्ट राउंड में, और हमने थाना था मगज में कि हमें कुछ भी हो जाए सौ तो करना ही है। ऐसा नहीं था कि हम नंबर की तरफ भाग रहे थे, लेकिन मगज में एक था कि हमारा गोल था कि हम एटलीस्ट 100 तक तो हम जाए। सो उसके लिए हमने मेरी जवाबदारी थी कि वो बोले कुछ भी था, लेकिन मेरी जवाबदारी थी कि मुझे मेरा गोल को कम्प्लीट करना है वहां पे। सो लास्ट दो दिन थे, सो हम तो निकल ही पड़े थे, कुछ भी हो जाए, जी आई डी सी में गए, आश्रमशाला में गए, सब जगह पे गए, लेकिन कुछ हुआ। लेकिन हमने 72 ऐसे कलेक्ट किए वहां पे, लेकिन मुझे इतना सेटिस्फाइड है कि हमने ट्राई उसके लिए बहुत की थी, भले हम वहां तक नहीं पहुंच पाए, लेकिन हमने हमारा भी हमने दिया था, वो एक बहुत अच्छा था। सेकंड राउंड में बहुत अच्छा हुआ था कि सबको कॉल करना रहता है, तो वो कॉलेज है ना, यूथ है, सो हम भी यूथ है, वो भी यूथ है, सो उनसे कम्युनिकेशन करना थोड़ा टफ होता था। बच्चे होते थे तो हम चलो बात कर ले, उनसे बैठे से बात कर ले, लेकिन उनके क्वेश्चन का आंसर देना, उनसे बात करना, वो थोड़ा टफ था। तब कितना आए थे, मे बी 72 में से 50 सिलेक्ट हुए, सो और उसमें से 34 ने जीडी अटेंड किया था, और थर्ड राउंड में हमारा बहुत अच्छा रहा। आफ्टर दैट जब सेलिब्रेशन हुआ, तब सेलिब्रेशन भी हमारा इतना अच्छा रहा कि जो बच्चों ने जो यूथ ने जो वर्क किया था वो खरे रियली वो वेरी ग्रेट था। सो एक चीज मैं इस मिसाल से सीखा हूँ, सो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं तो उसको पूरा निभाना चाहिए। और दूसरी बात, मुझे ऐसा लगता था पहले मैं कैसे करता था कि जो कृष्णा बोले वो हमें करना है, लेकिन अब मुझे सबको बताना है कि नहीं ये करना है। और मुझे ऐसा था कि चलो मिसाल कर लेंगे, लेकिन एक बात जो मुझे है जो फील हुई वो है कि मिसाल वो इजी नहीं है एक तरह से करना, मैं डब भी नहीं है, लेकिन इजी नहीं है कि हम चलो मिसाल करना है, ये करना है, ऐसा लेना है, ऐसा करना, लेकिन रियली में वो इजी नहीं है। वो मैंने मुझे अंदर से लगा वो कोई इजी नहीं है। सो ऑल ओवर एक्सपीरियंस वेरी ग्रेट एंड हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। माय सेल्फ अनिल, मैं बात करूं तो ओएसिस डिसीजन की, अपनी रिस्पांसिबिलिटी की, मेरा एक्सपीरियंस एक ओएसिस डिसीजन के साथ जुड़ा हुआ है, वो मैं कहना चाह रहा हूं कि मुझे ओएसिस डिसीजन का कोऑर्डिनेशन का काम मिला था और मैंने लिया था। तो पहले तो मैंने जब नया नया शुरू हुआ था ओएसिस डिसीजन, संडे को 2 आवर सेशन होता है जिसमें कोई भी एक टॉपिक पर हम डिस्कशन करते हैं या फिर सेशन होता है उस पर। सो मुझे बहुत ही उत्साह था कि बच्चे लोग आएंगे, मैं फोन करूंगा तो, लेकिन मैंने काम लिया उस उत्साह से मैंने काम लिया कि बहुत सारे बच्चे आएंगे और सेशन अटेंड करेंगे। लेकिन पहले दिन मैंने जब कॉल किया कि ऐसा सेशन है और उनको समझाया कि ऐसा ऐसा है, तो कुछ रिप्लाई आ नहीं रहे थे प्रॉपर। पहले दिन आए 15 से 20 तक आए, लेकिन जो चाहिए था हमें वो नहीं आया। फिर दूसरे दिन फोन किया तो उससे कम हो गए, तीसरे संडे फोन किया तो उनसे भी कम हो गए। अभी तो मुझे टेंशन होने लगी कि यार अब मैं क्या करूं, बच्चे आ नहीं रहे, अभी हमारा सजेशन थोड़ा लो चल रहा है। सो मैंने माइंड से हार मान ली। तब बाद में मैंने सोचा
और अलग तरह से उनको समझाने की ट्राई की, मैंने समझा नहीं उनको समझने की ट्राई की, और बाद में उनको इनवाइट किया। सो दूसरे दिन दूसरे संडे से बच्चे आने लगे, उससे मेरी स्पीच इम्प्रूवमेंट हुई, कोऑर्डिनेशन का जैसे कोऑर्डिनेशन की क्षमता मेरी इम्प्रूव हुई। और संडे सेशन में अटेंड करने के बाद क्या फील होता है, जैसे कि बाहर की दुनिया है तो वहाँ लोग हमें कहते हैं, सुनाते हैं, गुस्सा करते हैं, लेकिन संडे सेशन एक ऐसा है जहाँ हम कहते हैं, हम शेयर करते हैं, हम गुस्सा कर सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं। तो संडे एक वीक में एक संडे दो अवर, जैसे कि हम जन्नत मिल जाए ना, ऐसा लगता है कि पूरे वीक की थकान निकल जाती है। और इसी संडे सेशन के साथ नवसारी का ग्रोथ भी हो रहा है। अभी अभी संडे सेशन के साथ हमारे वॉलंटियर्स जुड़ रहे हैं। एग्जाम्पल दू तो दो तीन कई वॉलंटियर ऐसे हैं जो संडे सेशन के साथ कनेक्ट हुए हैं ओएसिस में, और अभी वो बहुत ही उसे क्या कहते हैं, इम्प्रूव एक्साइटेड और इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं और जुड़ रहे हैं हमारी टीम में। अभी तो हम उनको कॉल ना करें तभी वो हमें सामने से आकर पूछते हैं चलो क्या काम है, तो नवसारी के लिए बहुत बड़ी हाईलाइट है। और एक वॉलंटियर की एग्जाम्पल से तो उसने अभी मिशाल में पार्टिसिपेट किया था कॉलेज मिशाल में, सो उसने ऐसे लिखा तो लेकिन उसका ऐसे सिलेक्ट नहीं हुआ, लेकिन फिर भी संडे सेशन में आके उसको इतना अच्छा लगा कि उसने इनिशिएटिव लेके प्रोजेक्ट पर फिर भी फीडबैक किया उस हाँ दूसरे पार्टिसिपेंट के साथ। सो वो हमारे लिए बहुत ही प्राउड की बात है। और अभी नवसारी यंगस्टर की टीम है, नए यंगस्टर जुड़ रहे हैं, सो बड़ा मजा आ रहा है और हमें नवसारी प्राउड फील हो रहा है और बढ़ रहा है। ओके थैंक यू। जैसे महाभारत का सारथी कृष्णा था तो नवसारी का सारथी ये कृष्णा है। वो हमें हम सबको मतलब लीड कर रही है। मैं इतना ही बताना चाहूंगी कि नवसारी की यंग टीम है, यंग टीम बहुत अच्छे से काम कर रही है। इन्होंने बताया कि हम बच्चे को फोन करते तो हमारे लिए बताया कि हम इनको भी ऑर्डर्स देते हैं, तो जो वो बीच का मतलब इनका काम बीच का है और हमें चेन बनना होता है सब में, बच्चे और बड़े और इन सब के पेरेंट्स के बीच में, तो वो काम अब अच्छे से हो रहा है। मैं मेरी पर्सनल जर्नी बताऊंगी तो लास्ट ईयर जब मैंने बोला था संजीव भाई ऐसा करते हैं कि नवसारी से पौधे ले लेके कहीं और डाल देते हैं, इस बार हमारे बहुत सारे पौधे ग्रो हो रहे हैं। ये आपने देखा ही, मुझे इसमें बताने की तो कोई जरूरत नहीं है, पर ये लोग क्या है कि वैल्यूज के साथ काम करते हैं। इनको जब भी कहां मतलब किसी चीज की जरूरत हो या कहीं उसको मतलब वो स्टॉप हो या वहीं से हमें काम शुरू करना होता है, तो हम सिर्फ गाइडलाइन देते हैं। हम घर पे बैठ के अब मैं नेहा दीदी और हमारी ये टीम जो और बहुत सारे हैं नवसारी में, वो सब अब इन पे ट्रस्ट कर सकते हैं, उनकी वैल्यूज अच्छी बन गई है। पहले काम से पहले वैल्यू डिसाइड करते हैं फिर काम स्टार्ट करते हैं, और इनके पेरेंट्स का जो ट्रस्ट जितना था वो भी हम मतलब रिट्रीट के वजह से या फोन कॉल से धीरे धीरे उनके साथ भी हम कनेक्ट हो रहे हैं, इसीलिए हम भी ज्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यही है कि ये नहीं बच्चे हैं पर ये बच्चे नहीं है, वो स्ट्रिक्टली हमारा भी फॉलो अप लेते हैं। और हमें क्यों ये ऐसा अच्छा लगता है क्योंकि हम अपने काम में से जो भूल जाते हैं ये बच्चे भूलते नहीं, वो हमें रिमाइंडर करवा के हमारी अपनी हमारे पास से उनको जो काम चाहिए वो ले लेते हैं, वो हमें बहुत अच्छा लगता है। और सभी प्रोजेक्ट्स नवसारी ओएसिस का कोई भी प्रोजेक्ट हो नवसारी में नहीं हुआ ऐसा नहीं है। अभी हाल ही में उन्होंने युद्ध का मिसाइल कंप्लीट किया, आए उसके दो दिन पहले सेलिब्रेशन करके आए। अब हम घर पे बैठ के मतलब आराम से ये लोग कृष्णा जुविल फाइनल कर रहे हैं, तो कोई बात नहीं अच्छे से हो ही रहा है और हमें सिर्फ वहां जाके बैठ के देखना है। ऐसी टीम हमारी नवसारी की बन गई है। अब मैं ये होप करती हूँ कि ऐसी टीम अभी एक दो साल चले, यही से कोई पौधा कहीं और ना चला जाए, ऐसी होप करती हूँ। और
बस इतना ही हमें बोलना है, नहीं है क्योंकि बच्चों ने सब बता दिया। विशाल का मतलब होता है कि अगर हमको कोई काम करना है, अगर हम लोगों को दूसरों को कुछ कहना है, तो उसके पहले हम उनके लिए रोल मॉडल बने, हमारे लिए पहले हम एग्जाम्पल बने, फिर दूसरों को गाइड करें। तो मिसाल का बेसिक मोटो ये है, मिसाल सिर्फ टीचर्स के लिए नहीं, बच्चों के लिए, कॉलेज के लिए, टीचर्स के लिए, सभी के लिए होता है, पर वो फेज वाइज होता है, टीचर्स का अलग होता है, बच्चों का अलग होता है। तो मिसाल कॉम्पिटिशन बेसिकली 3 राउंड में होता है। फर्स्ट राउंड में ऐसे लिखना होता है, हम लोग 5 टॉपिक देते हैं, तो पहले राउंड में वो लोग सोचते हैं कि इस टॉपिक पर हम क्या लिखें। टॉपिक होते हैं कि अगर मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाऊँ तो क्या करूँ, अगर मैं एजुकेशन मिनिस्टर बन जाऊंगा तो क्या करूँ, तो ऐसा ऐसा टॉपिक होता है। उनमें से एक टॉपिक पर वो लोग ऐसे लिखते हैं, तो वो उनमें सोच के लिखते हैं। सेकेंड राउंड होता है कि उन लोगों को उसमें ग्रुप डायलॉग करना होता है कि अब हमने सोच लिया, पर हमारा विचार दूसरों के साथ बांटे, दूसरों का भी उन्हें कि वो लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं। और थर्ड राउंड होता है कि फील्ड वर्क, आपने सोच लिया, आपने बोला, अब बारी है कि आप करके बताओ। तो वो लोग एक दिन पूरा फील्ड वर्क करते हैं, छोटा छोटा प्रोजेक्ट करते हैं, ड्रामा करते हैं, या फिर कोई भी छोटा छोटा प्रोजेक्ट करते हैं। और जो भी ये कॉम्पिटिशन विन करता है उसे हम मिसाल विनर कहते हैं, और हमारा L3 का कोर्स गिफ्ट में देते हैं, हिमालय ट्रैकिंग गिफ्ट में देते हैं, मिलिट्री ट्रेनिंग गिफ्ट में देते हैं। सो ये पूरी मिसाल कॉम्पिटिशन फॉर टीचर्स। तो उसमें एक नंबर, इफ आई रिमेम्बर, कुछ 117 टीचर्स ने अप्लाई किया और कुछ 6 या 7 ही फाइनली सेलेक्ट हुए। वन वुड एक्सपेक्ट कि टीचर्स में एटलीस्ट वो अपने आप इंस्पिरेशन होगी या चाह करने की कुछ, तो जब मैं देखता हूँ इतने सारे टीचर्स नहीं मीट करते रिक्वायरमेंट, ये कंसर्निंग साइन है, वरिंग साइन है? एंड आई डोंट थिंक इट मे बी जस्ट नवसारी रिलेटेड, इट माइट, आई एम जस्ट पिकिंग दैट एज एन एग्जांपल, क्योंकि हम भी जब काम करते हैं आई थिंक वी सी द सिमिलर चैलेंजेस। तो जो बाकी ग्रुप रह गया उसको कैसे इंस्पायर करें और उनको कैसे मोटिवेट करें, और कहाँ उनकी सोच नहीं रही या अवेयरनेस नहीं है, क्या वजह थी वो यू नो क्यों नहीं मीट कर पाए, वो ड्रॉप आउट क्यों हो गए? हाँ, मतलब वन वुड लाइक एवरी टीचर टू बी अ मिसाल विनर, राइट? हाँ, टोटल 117 ने पार्टिसिपेट किया था, लास्ट में 7 इसलिए रह गए थे कि कंपटीशन ऐसी कि विलिंगली करना है, अगर आपको इच्छा है, आपकी स्पिरिट है तो आप आओगे। तो हमारा काम है कि आप फर्स्ट स्टेज क्लियर करते हो तो सेकेंड राउंड में हम आपको एक मैसेज देते हैं मोबाइल थ्रू और फोन कॉल थ्रू, 2 बार हम इन्विटेशन देते हैं। अगर उनका कोई वैलिड रीजन है कि वो लोग बीमार हो गए हैं या फिर कोई दूसरा जहाँ पे उसको जाना ही पड़े ऐसा कोई रीजन है और वो सेकेंड राउंड में नहीं आते, तो हम उनको दूसरा चांस देते हैं। अदरवाइज जो डेट है, जो टाइम है, उन पे उन लोगों को हाजिर रहना है। अगर वो नहीं आए इसका मतलब कि उन लोगों की विलिंगनेस कम है, राइट? तो विनर्स तो 117 में थे, में से बहुत सारे हुए थे, आई थिंक 10-20 ही ड्रॉप आउट हुए थे, पर हमने फोन कॉल किया और वो लोग संडे था या फिर सैटरडे था, तो स्कूल का टाइमिंग होता है और स्कूल में कैसा कि मंडे टू सैटरडे उसका बिजी शेड्यूल रहता है, तो संडे में वो लोग प्लानिंग करते हैं कि हमको यहाँ पे जाना है, वहाँ पे जाना है, तो उसके लिए वो लोग ऐसा बोलते हैं कि हम लोगों को मैरिज में जाना था और हम लोग नहीं आ पाए, तो हम लोग उनको दूसरा चांस नहीं देते, क्योंकि लीडर बनना है तो टाइम तो निकालना ही होगा, आपकी इतनी तो स्पिरिट होनी ही चाहिए कि ओएसएस आपको इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दे रहा है, तो आपको भी आपकी सेल्फ को हमारे सामने प्रूव तो करना ही पड़ेगा।